हाँ 500 की तो बोल दी थी क्या मैंने उनको। चलो मैं करता हूँ, बात कर रहा हूँ। क्यों सेठ जी? हाँ चेम्बर फोन के चेक करूँ? चैम्बर खुला माल तो निकाल लिया होगा ऐसा, लाट बनाया होगा तो माल तो निकाल लिया होगा। निकाल लिया होगा, वो तो सफाई हुई होगी ना। हाँ ये रहा चैम्बर का माल। है चेम्बर का माल।